सस्ता बाजार यहाँ मिलता है सबसे सस्ता एसी। जी हाँ, मुंबई का सबसे सस्ता एसी मिलता है सस्ता बाजार में। ब्रांडेड एसी लॉयड मिल जाएगा, वोल्टास मिल जाएगा, ओनिडा, कैरियर, डाइकिन, सारे के सारे प्रीमियम रेंज। 3 पट्टी वाला माल आने वाली है। जी हाँ, 3 पट्टी वाला माल 2025 का लेटेस्ट वर्जन मिलेगा। एमआरपी पे मिलेगा 50% तक ऑफ, ब्रांड वारंटी 10 साल की। सब कुछ हो रहा है सस्ता बाजार में। आ चुका है समर सेल, जहां पे मिलता है 50% तक ऑफ। ब्रांडेड एसी पे लेके जाइए सस्ता बाजार के साथ, एमआरपी पे 50% ऑफ। सारे के सारे प्रीमियम रेंज एसी के लग चुका है। सबसे बड़ा गोडाउन कल्याण और उल्लासनगर सस्ता बाजार में आ चुका है ऑफर के साथ। तो आज ही बुक कीजिए।